और शांति से रहो। स्वागत है आप सबका इंडियन कोचिंग सेंटर में, है कि नहीं। आई एम एन नुसरत टीचर। टुडे वी विल टीच यू 3 लेटर वर्ड्स। आपको वर्ड आपको बताए थे। वर्ड किसे कहते हैं जब लेटर मिलता है। अंग्रेजी में कितना लेटर होता है? 26। इंग्लिश में कितना लेटर होता है? 26। तुम्हें ही दिखा भाई। हाँ, इंग्लिश में कितना लेटर होता है? 26 यानी 26 तो क्या होता है? लेटर होता है। कहाँ तक? ए से लेकर कहाँ तक? ए से लेकर जेड तक। ए से लेकर जेड तक। इस सबको क्या कहते हैं हम लोग? लेटर कहते हैं। इससे पहले आपको हम बता चुके थे। इधर ध्यान दो, तुम उधर क्या ध्यान दो। ए से लेकर जेड तक लेटर कहते हैं जब लेटर मिलता है, जैसे ए टी एट, तो ये क्या हो जाता है? इसको कहते क्या कहते हैं? वर्ड। क्या कहते हैं? वर्ड। SUN सन। इसको क्या कहते हैं? वर्ड। क्या कहते हैं? वर्ड। अब इधर देखा, हाँ ऐसे करके सन। RAT रैट, ये क्या हो गया? वर्ड। क्या हो गया? इस सबको हम लोग वर्ड्स कहते हैं। तो फ्रेंड्स स्टूडेंट्स, जब वर्ड यानी वर्ड कब बनेगा? जब लेटर मिलता है। जब लेटर मिलता है तो क्या बनता है? वर्ड बनता है। तो आज हम लोग इससे पहले वाला क्लास में हम लोग 2 लेटर वर्ड्स देखे थे, है कि नहीं। जैसे IS इज, AT एट, है कि नहीं, US अस, इस सब वर्ड को हम लोग देखे थे। आज कितना लेटर के? 3 लेटर के वर्ड। ध्यान दो जी, 3 लेटर के वर्ड को हम लोग पढ़ेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। फोनिक साउंड किसके साथ? फोनिक साउंड के साथ पढ़ो। CAT कैट। हम लोग थोड़ा आहिस्ता पढ़ो, स्लो पढ़ो। कैट। BED बेड। HIT हिट। BOX बॉक्स। CUP कप। ANT एंट यूनिट पढ़ो, पता है। OWL आउल। NET नेट। TAP टैप। HEN hen। BIG बिग। COB कॉब। HUT हट। BUG बग। बैकग्राउंड एक बार पढ़ लेना। यूनिट में पढ़ो, मैं बता कर सर से हम पूछेंगे फिर। यूनिट में पढ़ो, टिक लगा के पूछो सर से, तो हम जाके पूछेंगे बड़ा सब। ICE आइस। JAM जैम। RUN रन। TOP टॉप। LOG लॉग। PAN पैन। PET पेट। ए रहेगा तो क्या थोड़ा आएगा? क्या आएगा? ए। और ई रहेगा तो ए। क्या रहेगा? ए। FIN फिन। BOY SUN सन। EGG एग। LEG लेग। NET नेट। POT पॉट। VAN वैन। RUG रग। क्या होगा ये? रग। BAG बैग। RED रेड। LID लिड। DOG डॉग। BUS बस। KID किड। PIG पिग।
F O X fox fox P E N pen pen L A P lap lap H A T hat hat R A T rat rat S A T set set। स्टूडेंट्स हमने भाई इसके लिए वर्ड क्या हो गया, खत्म हो गया। इसको क्या करोगे, इसको अच्छे से रिसाइट करोगे, इसको अच्छे से क्या करोगे, बार बार पढ़ोगे और फिर इसको क्या करके आओगे, याद करके आओगे, देख देख कर। फिर कल आपको हम खड़ा करेंगे।